एक घने जंगल में एक छोटा सा बंदर जिसका नाम चीकू था, एक बड़े पेड़ पर खुशी खुशी रहता था। एक दिन एक छोटा हिरण गहरे गड्ढे में गिर गया और मदद के लिए रोने लगा। सभी जानवर डर गए, लेकिन चीकू नहीं डरा। अपनी समझदारी का इस्तेमाल करते हुए चीकू पेड़ पर चढ़ा, बेलों को जोड़कर एक लंबी रस्सी बनाई और उसे गड्ढे में नीचे डाल दिया। हिरण ने उस बेल को पकड़ा और चीकू ने पूरी ताकत से उसे ऊपर खींचा। आखिरकार हिरण सुरक्षित बाहर आ गया। सभी जानवर खुशी से झूम उठे और चीकू जंगल का हीरो बन गया। Like and subscribe.